औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है। उम्मीद करता हूँ सब खैरोफियत से होंगे। मैं आपका भाई आपका दोस्त मोहम्मद अकमल लाहौर से। लें जी दोस्तों, आज की वीडियो में माशाल्लाह आपको शौक करवाते हैं अपने सब्ज़ चीने कबूतरों का। ये एक पट्ठा है माशाल्लाह, ब्रीडिंग के लिए तैयार हुआ है। तो मैं इसको जोड़े लगाने लगा था, तो मैंने सोचा चलो दोस्तों के साथ शेयर किया जाए, दोस्तों को भी साथ साथ शौक जो है ना वो करवाया जाए। लें दोस्तों, माशाल्लाह शौक करें। इसका आइज क्लोजअप है, पलकें, सर की शेप, नोज़, चोंच माशाल्लाह, और इसका सारा कलर आपके सामने है। उम्मीद करता हूँ दोस्तों को वीडियो अच्छी लगेगी। वीडियो अच्छी लगे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। और नए दोस्तों से रिक्वेस्ट होती है कि जब नए अकाउंट पे आने वाले लाइक और फॉलो ज़रूर किया करें। ये माशाल्लाह इसका कंप्लीट कलर है, साइज़, सर, फ्रेम इसका माशाल्लाह बहुत आउट क्लास रिजल्ट्स हैं इनके माशाल्लाह। ये इसका बार और ये गुंदा, ये भी पहला दस्ता ही है। ये इसकी ढेल है और ये माशाल्लाह इसके खुश्क जामनी पंजे। लें दोस्तों, शौक करें माशाल्लाह। उम्मीद करता हूँ दोस्तों को शौक करके मज़ा आया होगा। इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए खुदा हाफिज़।